मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। हर साल बहुत सारे बच्चे कमज़ोर होने की वजह से सर्दी खांसी का शिकार हो जाते हैं और ये प्रॉब्लम नवजात बच्चों को यानी कि न्यू बॉर्न बेबी को ज़्यादा होती है। ऐसा कहा जाता है कि इन्हें अपने जीवन के पहले साल ही लगभग 7 बार सर्दी खांसी होती है। दरअसल बच्चे की त्वचा बहुत ज़्यादा कोमल होती है, इसीलिए दूषित हवा, सतह या किसी संक्रमित व्यक्ति की नज़दीकी के कारण वो जल्दी ही रोगाणुओं के संपर्क में आ जाते हैं। ऐसे में बच्चे और माँ बाप दोनों के लिए मुसीबत खड़ी हो जाती है। एक शोध की माने तो 6 साल से कम आयु के बच्चों को सर्दी खांसी की दवाइयाँ ना देने का परामर्श दिया गया है, क्योंकि इन दवाइयों के घातक परिणाम निकल सकते हैं। ऐसे में घरेलू उपचार बच्चों को सर्दी खांसी से राहत पहुंचा सकते हैं, लेकिन अगर बच्चा 3 महीने से छोटा है और बुखार से परेशान है तो अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लें। चलिए अब आपको ये बताते हैं कि छोटे बच्चों को सर्दी खांसी होने पर आप घर पर ही किस तरह के घरेलू उपचार से उनकी तकलीफ को, उनकी परेशानी को ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस कड़ी में स्पंज स्नान की। छोटे बच्चे का बुखार कम करने और शरीर के तापमान को नॉर्मल करने के लिए उन्हें दिन में 2 से 3 बार ठंडे पानी से या फिर स्पंज स्नान करवाएं। स्पंज स्नान को कमरे के तापमान के बराबर तापमान वाले पानी में भिगोकर उसका अतिरिक्त पानी निचोड़ लें और फिर बच्चे के तापमान को कम करने के लिए उसके हाथ, पैर, कांख एवं उसके कमर से नीचे के हिस्से को पोंछें। आप बच्चे के माथे पर गीली पट्टियां भी रख सकते हैं। गीली पट्टियों को कुछ 1 मिनटों के अंतराल पर बदलते रहें। ध्यान रहे कि ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल ना करें, ये शरीर के आंतरिक तापमान को बढ़ा सकता है। बात करेंगे नींबू की। एक कढ़ाई में 4 नींबू का रस, उसके छिलके और 1 चम्मच अदरक की फाके लें। इसमें पानी डालें ताकि सारा सामान इस पानी में डूब जाए। इस मिश्रण को 10 मिनट तक पकाएं, फिर बाद में इस पानी को छान लें। अब इस तरल पेय में उतनी ही मात्रा में गर्म पानी तथा स्वाद के लिए शहद मिलाएं। बच्चे को दिन में 3 से 4 बार ये गर्म पानी पीने को दें। ध्यान दें कि 1 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए चीनी की जगह पर आप शहद मिला लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। बात करेंगे अब शहद की। 1 साल या उससे छोटी उम्र के बच्चे अगर सर्दी जुकाम से परेशान हैं तो शहद उसका सुरक्षित उपचार है। 1 चम्मच नींबू के रस में 2 चम्मच कच्चा शहद मिला लें। 2-3 घंटे बाद बच्चे को थोड़ा थोड़ा पिलाएं। 1 ग्लास गर्म दूध में शहद मिलाकर पीने से सूखी खांसी और सीने के दर्द में राहत मिलती है। बात करेंगे चिकन सूप की। 1 साल से कम आयु के बच्चों के लिए गर्म चिकन का सूप भी एक अच्छा विकल्प है। ये हल्का एवं पोषक होता है तथा छाती जमने और नाक बंद होने से छुटकारा दिलाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट ठीक होने की प्रक्रिया को तेज कर देते हैं। आप दिन में 2 से 3 बार ये सूप बच्चों को दे सकते हैं। बात करेंगे अब संतरे की। संतरे में मौजूद विटामिन सी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का निर्माण बढ़ाने में सहायक है। यही कोशिकाएं सर्दी जुकाम के रोगाणुओं से लड़ती हैं। संतरा प्रतिरक्षा तंत्र को दृढ़ता प्रदान करके खांसी, गले का दर्द और नाक बहने की समस्या में राहत पहुंचाता है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को रोज़ाना 1 से 2 ग्लास संतरे का रस ज़रूर पिलाएं। इस जूस में जूस के बराबर ही पानी मिलाकर नियमित अंतराल के बाद पिलाएं। बात करेंगे अदरक की। 6 कप पानी में आधा कप बारीक कटे हुए अदरक की फाकें और दालचीनी के 2 छोटे टुकड़ों को 20 मिनट तक धीमी आंच पर पका लें। बाद में इसे छान लें और चीनी या शहद के साथ मिलाकर दिन में 3 से 4 बार बच्चे को पिलाएं। 1 साल से कम आयु के बच्चों को बराबर मात्रा में गर्म पानी मिलाकर पिलाएं। बात करेंगे अब सेब के सिरके की। 1 हिस्सा सेब का सिरका और 2 हिस्सा ठंडा पानी मिलाकर उसमें 2 पट्टियां भिगोएं,
फिर उन्हें निचोड़कर एक को माथे पर और दूसरा पेट पर रखें। 10-10 मिनट के बाद पट्टियां बदलते रहें। इस प्रक्रिया को बुखार कम होने तक दोहराएं। बात करेंगे अब माँ के दूध की। माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, खासकर कि जब वो बीमार हों। ये उन्हें अद्भुत संतुलित पोषक तत्वों की श्रृंखला प्रदान करता है, जो कि उन्हें संक्रमण से लड़ने और जल्दी स्वस्थ होने में सहायता करते हैं। 6 महीने से कम उम्र के बच्चों को सर्दी खांसी से निजात दिलवाने के लिए स्तनपान कराना ज़रूर चाहिए। बात करेंगे अब तरल पदार्थ की। आप अपने बच्चों को भरपूर मात्रा में तरल पदार्थ दें, वरना उनके अंदर पानी की कमी हो सकती है और इस समस्या की वजह से वो जल्दी बीमारियों के चपेट में आ सकते हैं। शरीर में पानी का उचित स्तर मल निकास को पतला करके आपके बच्चे के शरीर से कीटाणुओं का निकास करने में और बंद नाक छाती जमने की समस्या से बचाता है। तो आज हमने आपको बताया कि अगर आपके बच्चे 6 साल से छोटे हैं तो किन उपायों के ज़रिए आप उनकी सर्दी खांसी की तकलीफ़ को दूर कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। बहुत जल्द मिलेंगे ऐसी ही कुछ खास जानकारियों के साथ। फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।